I am marinating beef for my biryani and I have to cook this biryani tomorrow. And I am marinating the beef right now, and this is almost 1 cup of thick yogurt. You can check the consistency. It should be thick, like real thick. If it's not, just put it in the strainer और उसको आप थोड़ी देर के लिए रख दें, उसका एक्स्ट्रा पानी ड्रेन हो जाएगा and you can use that. And 1.5 tablespoon of freshly grated ginger garlic paste. मैं कभी भी स्टोर बॉट मसालों पे पूरा ट्रस्ट नहीं करती. I am using 1 packet of Bombay Biryani masala along with घर के मसाले, थोड़ा सा नमक. सारी क्वांटिटी जो हैं वो मैं मैरिनेशन के नीचे मेंशन कर दूंगी. It's 1.5 teaspoon of coriander powder, 1 teaspoon of red pepper and some. थोड़ा सा मैंने इसमें टर्मरिक ऐड किया है, वीडियो की लिमिट ख़त्म हो चुकी थी. एंड दिस इज़ ऑलमोस्ट हाफ टी स्पून ऑफ फ्रेशली ग्रेटेड ब्लैक पेपर कॉर्न्स. एंड हेयर इज़ आवर ऑल स्पाइसेस. इट्स बादयान का फूल, के फूल, और cardamom sticks, some cloves, some green cardamom, some black peppercorns, and that's it. 1 teaspoon of freshly roasted grind cumin seeds and 1 tablespoon of सिरका. सिरके से उसका एक फ्लेवर बहुत मज़ेदार सा आ जाएगा. मैं इसमें डालूंगी मिंट और कोरिएंडर लीव्स, ग्रीन चिलीज एंड लेमन जूस. एंड आई विल बी गोइंग टू मिक्स इट वेल ताकि वो बीफ के अंदर अच्छी तरह पहुंच जाए. यू कैन यूज़ बीफ टेंडराइजर और मीट टेंडराइजर एज वेल. आई एम नॉट यूजिंग इट. You can pressure cooker it. I cannot pressure cooker it because I fear cook. एक चीज़ अपने खानों में अगर हम ठीक कर लें तो बहुत आसानी हो जाएगी. वो ये कि हम मैरिनेशन को प्रॉपर टाइम दें. If you have to make it tomorrow, you really need to marinate it today, ताकि उसका जो अंदर तक जो फ्लेवर आता है वो कभी भी बगैर मैरिनेशन के नहीं आ सकता. It may be chicken, may be beef, anything. तो अगर हम उसको मैरिनेट कर दें तो हमारा नेक्स्ट डे के लिए काम भी आसान हो जाएगा. और सबसे अच्छी बात यह है कि उसका जो फ्लेवर है वो अंदर तक आ जाएगा. दिस इज़ कोरिएंडर. मैं लास्ट वॉइस वीडियो में ये बोल रही थी कि आप प्रेशर कुकर भी यूज़ कर सकते हैं टू मेक इट. मुझे डर लगता है प्रेशर कुकर से, तो मैं इसको स्लो फ्लेम पे ही कुक करूँगी. एंड दिस इज़ सम कोरिएंडर, सम मिंट एंड सम ग्रीन चिलीज. इस तरह नहीं काटना, किसी ढंग की चीज़ पर रख के काटिएगा, अदरवाइज हाथ में लगेगा. माई बीफ इज़ मैरिनेटिंग सिंस लास्ट नाइट एंड दिस इज़ हाफ कप ऑफ ऑयल क्योंकि मेरा बिरयानी मसाला ज़्यादा है. एंड ऑलमोस्ट 4 sliced onions because I have to make a little bit more today. And these are 8 tomatoes. मैं इसको कोई फ्राई नहीं करूँगी, no hard work today. और मैं अपना जो मेरा मैरिनेटेड बीफ है उसको इसमें ऐड करके I will let it cook, slow cook for almost 1.5 hours. You can do it in pressure cooker as well because I fear pressure cookers. That's the reason I'm not using one. इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट, हर चीज़ ऐड है. मैं इसमें थोड़ी सी ग्रीन चिलीज ऐड करूँगी क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि थोड़े से स्पाइसेस कम रह जाएंगे. आप इसके अंदर थोड़ा सा पानी डालें और इसको कुक होने के लिए रख दें. इफ़ यू वांट, मैंने इसमें बीफ ऐड कर दिया है, बहुत मामूली सा पानी डाला है और मैं इसको स्लो कुक करूँगी. ठीक है, अगर आपको लगेगा आपको पानी एक्स्ट्रा करना है तो आप कर दीजिएगा. मुझे बीच में जब लगेगा कि अभी बीफ नहीं गला एंड इट नीड्स अ बिट ऑफ वाटर, मैं इसमें डाल दूँगी. हम बीफ के गलने का वेट करेंगे. इफ़ यू वांट टू ऐड पोटैटोज़ तो जब बीफ ऑलमोस्ट कुक होगा तब हम इसमें आलू ऐड करेंगे. अदरवाइज़ अगर आपने नहीं ऐड करना तो वैसे ही बना लें. और मटन का बनाना है मटन का बना लें. मैं बीफ का बना रही हूँ, बट चॉइसेस आर कम्प्लीटली ओपन.